कांच का टुकड़ा है। इस कांच के टुकड़े को इस एंगल ग्राइंडर से काटने वाले, फिर देखेंगे एंगल ग्राइंडर से इस कांच के टुकड़े को काटा जा सकता है या नहीं काटा जा सकता, मतलब कि इस एंगल ग्राइंडर से ये कांच का टुकड़ा कट पाएगा या नहीं कट पाएगा। तो आप लोग कमेंट करके बताइए इस एक्सपेरिमेंट को किया है करो हमने, तो वीडियो सारा क्रेडिट मिला। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो इतने लोगों ने अभी तक भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, वो बस वीडियोस को देखते हैं, तो फटाफट से आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। आप देख सकते हैं इस वाले ब्लेड से जब एंगल ग्राइंडर से ये कांच का टुकड़ा काटा गया तो नहीं कट पाया, लेकिन जब दूसरा ब्लेड लगाकर कांच के टुकड़े को काटा गया और उस पर पानी डालते गए तो वो टुकड़ा आप देख सकते हैं बिल्कुल आसानी से बिल्कुल क्लीन कट गया।